डैरल, देखो पीएसएल के स्पॉन्सर जरूर है हेयर ड्रायर वाले, लेकिन डैरल मिचेल को हेयर ड्रायर क्यों दे रहे हो भाई? उसने क्या ड्राई करना है सबसे? हेयर ड्रायर से क्या करेगा वो? यार वो बेचारे के बाल नहीं है, तुम उसको हेयर ड्रायर दे रहे हो? पीएसएल वालों पागल हो चुके हो क्या? क्यों अपनी पहली जलील फिर रहे हो और ज़रारत क्यों अपनी करवाते हो यार, फॉर गॉड सेक? अब गंजो कंगियां दे रहे हो तुम लोग, पागल हो चुके हो। आ गया जी, दिमाग खराब हो गया इनका, हेयर ड्रायर दे रहे हो। वो भी पूछ रहा हूँ व्हाट द हेल शुड आई डू विद दिस?